फ्रेंड इसका जो पुश जाम था हमने इसको ऑयलिंग कर दिया। अभी हम इसको फिट करेंगे। सबसे पहले इसके चारों स्क्रूज लगा लीजिए। मैं इसके चारों स्क्रू टाइट कर लेता हूँ। फ्रेंड इसके चारों स्क्रू जो इक्वल टाइट करने हैं। ऐसा नहीं करना है कि कोई स्क्रू ज़्यादा टाइट हो गया कोई कम हो गया। इसके जो मोटर जो फ्री नहीं होगी और रोटर थोड़ा थोड़ा टचिंग लेता रहेगा। तो ये देखिए हमारी जो मोटर बिल्कुल जाम थी वो अब आराम से घूमने लग गई है। अब हम इसको चला के देखेंगे। जैसा कि हमने इसकी कॉमन वायर जो चेक कर रखी है येलो, फर्स्ट जो है वो हम इसकी ब्लू और रेड तार को लगाएंगे। सबसे पहले इसकी शॉर्ट चेक करेंगे, अर्थ चेक करेंगे। तो ये देखिए हमारी मोटर चल चुकी है। आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में लिखिए।